एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने लेकर 3 नए इलेक्ट्रिकल व्हीकल से जुड़े अपडेट। शुरू करते हैं पहले अपडेट से, जो है कावासाकी। भारत में कावासाकी बाइक्स को काफ़ी पसंद किया जाता है कि नो डाउट इनके जो सेल्स फिगर है वो ज़्यादा अच्छे नहीं है, बट स्टिल इसको पसंद किया जाता है इसकी लुक की वजह से, बाइक्स की परफॉर्मेंस की वजह से। जो अपडेट है वो इसकी इलेक्ट्रिकल वर्जन को लेकर है। बिल्कुल कंफर्म किया है कावासाकी ने कि उसकी इलेक्ट्रिकल मोटरसाइकिल यानी कि एक हाई एंड स्पोर्ट्स इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल पर काम चल रहा है, काफी एडवांस स्टेज पर है। उसकी स्पेसिफिकेशन तो क्लियर नहीं है, बट स्टिल जो वर्किंग मॉडल जो कंसेप्ट तैयार किया गया है वो निंजा 650 पर बेस्ड रहेगा। मींस जो इलेक्ट्रिकल बाइक्स बना रहे हैं उसकी जो परफॉर्मेंस रहेगी वो 650 सीसी इंजन है जो निंजा, उसके बराबर उसकी परफॉर्मेंस होने वाली है। मतलब सीधी सी बात है कि हम कह सकते हैं कि रफली जो हार्ले का लाइव वायर इलेक्ट्रिकल बाइक है उसके एट पार हम कह सकते हैं कि इसकी स्पेसिफिकेशन होने वाली है, उसकी पिकअप स्पीड, रेंज, सब। इसके अलावा इससे जुड़े कुछ पेटेंट भी इन्होंने कंफर्म किए हैं। जो इन सारे सेटअप से जुड़े जो भी काम कर रहे हैं उससे जुड़े पेटेंट भी इन्होंने अपने नाम किए हैं। उसके अलावा स्वैवेबल बैटरी सिस्टम पर भी कावासाकी इंटरेस्टेड है। उसको मान ला कि चार्जिंग इंफ्रा में स्वैवेबल बैटरी की काफी ज्यादा योगदान रहेगा। इसके अलावा दोस्तों एक और अपडेट आया था कि जो जापानीज कंपनीज है टॉप की, लाइक कावासाकी, यामा, होंडा और सुजुकी, इन सब ने मिलकर एक कॉमन प्लेटफॉर्म तैयार करने की बातचीत कर रहे हैं। लाइक उनमें बैटरी पैक या उनकी जो इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट, BMS, कुछ कॉमन प्रोडक्ट ये सब मिलकर निकालने वाले हैं। सीधी सी बात है, जब कॉमन प्रोडक्ट निकालेंगे, एक मास स्केल पर प्रोडक्शन होगी, तो जो अफोर्डेबिलिटी है, जो प्राइस है, वो उसका कम आएगा। एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट ये सामने निकल कर आएगा, इसकी मुझे पूरी उम्मीद है। तो फिलहाल बाकी कोई ज्यादा अपडेट्स नहीं है, जैसे कुछ आता रहेगा टाइम टू टाइम आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले ये था हमारा आज का पहला अपडेट। दूसरा दोस्तों यहाँ सेकंड अपडेट है NTPC। अगर आपने मेरा लास्ट अपडेट देखा हो तो उसमें बताया है कैसे NTPC ने 250 इलेक्ट्रिकल बसेस का एक टेंडर जारी किया है मध्य प्रदेश की 3 सिटीज के लिए। आज का अपडेट भी इलेक्ट्रिकल सेगमेंट से ही जुड़ा है, लेकिन थोड़ा अलग है। आज का है चार्जिंग इंफ्रा को लेकर। NTPC चार्जिंग इंफ्रा में भी काफी आगे आकर काम कर रही है। उसके लिए उसने हाल में एक MOU साइन किया है कुछ कैब एग्रीगेटर्स लाइक ओला, लिथियम, शटल, बिक्सी, बाउंस और जूम कार्स, इन सब साथ के मिलकर जो भी इनकी लोकेशंस फाइनल होंगी वहां पर चार्जिंग इंफ्रा डेवलप किया जाएगा, जो कि जिसको ये कैब एग्रीगेटर के साथ साथ जो कॉमन पब्लिक है, कॉमन जनरल पब्लिक है, वो भी इसको इस्तेमाल करेगी। NTPC के डायरेक्टर मिस्टर मोहित भार्गव, उन्होंने कहा कि बिल्कुल NTPC को इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट पर पूरा विश्वास है। वो मानते हैं कि फ्यूचर इज इलेक्ट्रिक, तो उसके लिए जो भी रिक्वायरमेंट रहेगी, लाइक जो पहले इन्होंने ऑर्डर किया है इलेक्ट्रिकल बसेस का, साथ में अभी ये चार्जिंग इंफ्रा के लिए MOU साइन हो रहे हैं डिफरेंट कंपनी से। इससे जुड़े और भी नए नए जो स्टेप जरूरी कदम है वो उठाएंगे टाइम टू टाइम। तो बिल्कुल दोस्तों थम्स अप है NTPC के लिए। उम्मीद है कि नॉट ओनली NTPC, जो अदर्स भारत की बड़ी पब्लिक सेक्टर कंपनीज है वो भी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को सपोर्ट करेंगे, और उसके लिए जो जो जरूरी कदम है, जो भी पॉलिसीज बनानी है, उसमें भी वो बढ़ चढ़कर सबसे आगे आएंगे। ये था आज का सेकंड अपडेट। तीसरा और लास्ट अपडेट है टोयोटा की तरफ से। टोयोटा और BYD, जो कि चाइना की बड़ी इंफ्रा ऑटो कंपनीज है, उन दोनों का ज्वाइंट वेंचर है। दोनों मिलकर R&Ds करेंगे इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट में। जितनी भी रिसर्च है उसके बाद प्रोडक्ट डेवलप करना, स्पेशली इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के लिए उन्होंने ज्वाइंट वेंचर बनाया है। दोनों 50% के पार्टनर रहेंगे, मतलब 50% यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे। और जो नई कंपनी है उसको फिलहाल चाइना में इसको सेटअप किया जाएगा, वहीं पर R&D वगैरह शुरू की जाएगी। उसके बाद हम सब जानते हैं कि टोयोटा ऑलरेडी काफी लेट कमर है इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में। वो चाहता है कि इस तरह के जॉइंट वेंचर के साथ वो अपने जो उनकी जो लेट हुआ सिस्टम उसको थोड़ा पिक कर सके, और साथ में उनका जो टारगेट है कि जो सेल है टोटल इलेक्ट्रिकल, जो भी इलेक्ट्रिक टोटल माफ की जितना भी व्हीकल सेल है उसमें से 2025 तक वो चाहते हैं क्योंकि जो सेल है वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल से आए। तो इसके लिए बिल्कुल इनको बहुत ज्यादा R&Ds करनी पड़ेगी, इस तरह के टाइप्स करने पड़ेंगे। इसके अलावा हम सब जानते हैं कि टोयोटा के पास हाइड्रोजन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी है। मिराई, नेक्स्ट जनरेशन मिराई को भी लॉन्च करने की प्लानिंग है, और इसके लिए भी ऑलरेडी चाइनीज की ही 2 कंपनी के साथ टाई अप किया है, GAC ग्रुप एंड FAW ग्रुप के साथ। इसके साथ मिलकर फ्यूल सेल इन कारों को चाइना में और एशिया में इनको लॉन्च किया जाएगा। हम सब जानते हैं कि मिराई को भी इंडिया में ड्यूरिंग टेस्टिंग देखा गया, तो हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में मे बी टोयोटा की कोई प्लानिंग हो कि यहाँ पर वो हाइड्रोजन फ्यूल सेल कार को लॉन्च करे। दोस्तों ये थे आज के तीनों अपडेट। अच्छे लगे तो शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।